अक्सर ठंड में सुबह गाड़ी ऑन करते समय वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लेती है। तो मेनली इसके तीन रीजन है। सबसे पहला कि ठंड के अंदर गाड़ी का इंजन ऑयल थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, जिसके कारण वो गाड़ी के इंजन कंपोनेंट्स तक पहुंचने में थोड़ा सा टाइम लेता है और इंजन स्टार्ट होने के समय थोड़ा सा ज्यादा लोड लेता है। सेकेंड रीजन कि ठंड के अंदर बैटरी कम पावर जनरेट करती है, क्योंकि उसकी वोल्टेज कम होती है और वो कम करंट में जनरेट करती है। तीसरा रीजन कि ठंड के अंदर गाड़ी का पेट्रोल वेपर भी काफी धीरे बनता है, जिसके कारण फ्यूल एयर मिक्सचर में भी काफी ज्यादा दिक्कत आती है। एंड दैट्स इट।